भारतीय प्राइम मिनिस्टर की आरएसएस की हिस्ट्री क्या है भारत को मुकम्मल हिंदू बनाने का अज़म आरएसएस का एक फलसफा है भारत में मौजूद सुलझे हुए लोगों के नज़दीक उनका रवैया और इस पर 1947 से पहले उठाए जाने वाले सवाल क्या हैं आर जिसे संघ भी कहा जाता है आखिर वो है क्या पाकिस्तान और हिंदुस्तान में मौजूद बहुत से ऐसे लोग हैं जिनको इनकी बेसिस का पता ही नहीं है कि ये लोग किस तरह काम करते हैं इनकी कितनी शाखें हैं और इनकी हिस्ट्री के मामलों क्या थे हम इन सब को कवर करेंगे इन वीडियोस में असल वरह वक् मेरा नाम सलमान दुरानी है आर जिसे राष्ट्रीय सीओम सेवक संघ कहा जाता है और इसको आम जुबान में संख भी हिंदुस्तान में पुकारा जाता है आरएसएस को बनाने वाले या इसके बानी डॉक्टर राम बलराम हैडगेवाड़ साहब थे जिन्होंने इसको अंग्रेजी साम्राज्य के खिलाफ या उसकी जुल्म बरबरीत के खिलाफ हिंदुओं को एक प्लेटफॉर्म पर इकट्ठा करके 1925 में खड़ा किया था आज ये इंडिया की एक बहुत बड़ी और बहुत मनजम ऑर्गेनाइजेशन है जो देखने में एन भी लगती है ये ऑर्गेनाइजेशन एक प्यास के छिलके के परतों की तरह होती है जिसे समझने के लिए इसकी हिस्ट्री को जानना बहुत ज्यादा जरूरी है 1907 में अमशलन शलन सियोती के नाम से बंगाल में कुछ पढ़े लिखों ने एक ग्रुप बनाया उस वक्त बंगाल में नागपुर से आया हुआ एक बहुत ही ब्रिलियंट स्टूडेंट था जो वहां पर मेडिकल की तालीम हासिल करने आया था और इसका नाम था राम बलराम राम ये वो ज़माना था जिस वक्त दादा भाई नौरोजी का सिक्का हिंदुस्तान और बरतानिया की पार्लियामेंट में गूंजता था और बचता था दादा भाई नौरोजी हैं जो कायद अजम के भी मैंटोर थे और हमारे कायद अजम मोहम्मद अली जना उनसे बहुत ज़्यादा इंस्पायर थे और सियासत की जो बेसिस थी हिंदुस्तान के लिए गांधी आजम ने इन्हीं से सीखी थी ये दादा भाई नौरोजी ही थे जिन्होंने डॉ. राम बलराम हेड गेवार साहब को कांग्रेस में जगा दी खिलाफत मूवमेंट की शुरुआत हो चुकी थी तो खिलाफत का खात्मा हो चुका था और गांधी जी ने खिलाफत मूवमेंट से जुड़ने का फैसला किया जो कि हिंदुस्तान में उस वक्त मखू हो चुकी थी गांधी जी का और कांग्रेस का जुड़ना डॉक्टर राम बलराम हैडवार को बिल्कुल पसंद नहीं आया क्योंकि वो सिर्फ हिंदुओं के लिए लड़ना चाहते थे वो कांग्रेस से नाराज रहने लगे मगर अपनी नाराजगी के बावजूद वो अगले कई साल तक कांग्रेस के साथ जुड़े रहे ये बात कतई गलत कही जाती है कि वो 1920 में कांग्रेस से अलग हो गए थे वो 1922 के नागपुर सेशन और 1925 के कोलकाता सेशन में भी मौजूद थे जिसकी तस्वीर रिकॉर्ड का हिस्सा है कांग्रेस के फैसलों और उसकी डायरेक्शन को देखते हुए डॉक्टर हैगवर ने अंदर ही अंदर फैसला कर लिया था कि वो अपना एक अलग प्लेटफॉर्म बनाएंगे और वो सिर्फ और सिर्फ हिंदुओं के लिए होगा डॉक्टर हैगवार ने यह काम अपने घर से शुरू किया जिसमें सिर्फ और सिर्फ बारह अफराद शामिल थे यानी उनके सुनने वालों की तादाद सिर्फ बारह थी इस वक्त आर एस एस नहीं बनी थी और ये वक्त था उन्नीस सौ बीस और इक्कीस का मगर वो उस वक्त भी कांग्रेस से जुड़े हुए थे उन्होंने इस्तीफ़ा नहीं दिया था डॉक्टर हैगवार के ये बारह अफरा सुबह सूर्य नमस्कार यानी सूरज की पूजा से अपनी ज़िंदगी का स्टार्ट करते थे और उसके बाद लाठी ट्रेनिंग और फिर साथ साथ योगा और योगा के बाद इंटेलेक्चुअल ट्रेनिंग भी दी जाती थी 1925 तक इनके साथ जुड़ने वाले हिंदुओं की तादाद हजारों में जा चुकी थी जो अब संख कहलाते थे 1925 में विजय दक्ष्मी के दिन नागपुर के अंदर ही आरएसएस की बुनियाद रख दी गई और फिर ये महाराष्ट्र के अंदर फैलती ही चली गई इतनी बड़ी तादाद में हिंदुओं का डॉक्टर गरीवार के साथ जुड़ना कोई मजाक नहीं था मगर उस वक्त भी यानी 1925 में भी आरएसएस एस इस जिस साल उसकी बुनियाद डली है वो सामाजिक कामों में बड़ा बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रही थी जिसपे अंग्रेजों को भी कोई एतराज नहीं था मगर आने वाले वक्तों में जिस वक्त डॉक्टर ग्रेवर अपनी आखिरी उम्र में पहुंचे उस वक्त ही इस संघ को या आरएसएस को सियासत के साथ जोड़ दिया गया मगर 1925 में भी ये सियासत में इन्वॉल्व नहीं थी आर एस एस को सियासत में लाने वाले बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के एक गुरु जो वहाँ पे स्टूडेंट भी थे मास्टर्स में माधुराव शिव राव कुलवालकर थे आर एस एस की ऑर्गेनाइजेशन सेटअप की मौजूदा कंस्ट्रक्टिव अरेंजमेंट्स शिव राव गवालकर ने ही की थी जो आज तक उसी तरह खड़ी हैं डॉक्टर हैडग्वार और गवालकर ये दोनों एक फंडामेंटल सोच रखने वाले हिंदुस्तान के एक बड़े नाम उस वक्त के हिंदुस्तान के एक बड़े नाम दामोदर सवारकर की सोच विचार और उनके हिंद्वा के नज़रिए से बहुत ज़्यादा मुतफ़ थे और वो उनसे सौ फीसद इतफाक़ करते थे यानी कि आरएसएस की बुनियादी सोच सावरकर की सोच पे बेस्ड है आर एस एस की ऑर्गेनाइजेशन के इस सेटअप की मौजूदा कंस्ट्रक्टिव अरेंजमेंट्स ग्यारह हिस्सों में बटी हुई है अगर हम सिर्फ इसकी एक ब्रांच के ऊपर ही बात कर लें, तो ये भी पांच हिस्सों में डिवाइडेड है प्रभात इवनिंग नाइट मिलन और संख मंडली मिलन वीकली मीटिंग को कहते हैं जबकि संख मंडली मंथली मीटिंग को कहते हैं आर अपने मेम्बर की तादाद कभी डिस्क्लोज नहीं करती है एक मोहतात अंदाज़ा भारत में ये लगाया जाता है कि आर एस एस के जो ट्रेन वर्कर्स हैं मैं सिर्फ ट्रेन वर्कर्स की बात कर रहा हूँ उनकी तादाद एक करोड़ से काफ़ी ज़्यादा है जबकि दीगर मेहमान कौन हैं उनके बारे में कुछ नहीं पता सिर्फ यूपी में ही उनके साढ़े आठ हज़ार के करीब ब्रांचेज हैं जहाँ मुसलमानों की अक्सरियत है बिल्कुल इसी तरह केरला में भी पाँच हज़ार से ज़ायद इनके ब्रांचेस मौजूद हैं जहाँ हिंदुओं की तादाद काफ़ी कम है दुनिया के 43 कंट्रीज़ में इनकी सत्तावन ब्रांचेस फैली हुई हैं और इन तमाम ब्रांचेस में डेली मीटिंग्स भी होती हैं और इन मीटिंग्स में डॉक्टर हैड गिरावर की कायम की हुई ट्रेनिंग यानी सूर्य नमस्कार लाठी ट्रेनिंग योगा और इंटेलेक्चुअल डिस्कशंस लाजमी की जाती है आरएसएस भी अपनी इन्हीं ब्रांचेस को अपनी बुनियाद मानती है और इन ब्रांचेस के में स्वयं सेवक कहा जाता है आर की छतरी के नीचे 55 फाइव काम कर रही हैं और इन ऑर्गेनाइजेशंस में से चंद के नाम ये हैं भारतीय जनता पार्टी बजरंग दल हिंदू जगन्नाथ मंच विद्या भारती सेवा भारती और विश्व हिंदू परिषद आर एस एस अपने मैंबरानस के लिए दो मुख्तलिफ मैगजीन्स निकालता है यानि बड़ों के लिए पंच जानिया के नाम से और जो टीन एजर और बच्चे होते हैं या बड़े मैंबरान के बच्चों के लिए देवपुत्रा ये बच्चों के मैगज़ीन है और इन्हीं मैगजीन में ये लोग अपनी फ़िलासफीज़ को घुमाते हैं और छोटी उम्र के बच्चों को ही शुरू से ही इस हिंदुत्व नज़रिया के साथ साथ ले चलते हैं अब सवाल यहाँ पर यह उठता है कि इस आरएसएस की ऐसी कौन सी फ़लासफ़ीज़ हैं जिनसे आम हिंदूज़ इनसे अलग हो जाता है और पढ़ा लिखा हिंदू इनसे अलग खलग रहना ही पसंद करता है आरएसएस अपनी चार फलासफ़ीज़ के ऊपर बेस्ड है और ये फलासफ़ीज़ इनके हर एक मेंबर की रग रग में बसती है जिसको बदलना बहुत मुश्किल काम है वो चार फलासफ़ीज़ ये हैं नंबर एक सबसे पहली अखंड भारत और अखंड भारत के अंदर इनको चाहिए बांग्लादेश पाकिस्तान म्यांमार श्रीलंका अफगानिस्तान और ईरान और इनकी दूसरी फलोसि है इंटीग्रल ह्यूमनिज्म तीसरी है हिंदुत्व यानी भारत में मौजूद जो भी नागरिक है यानी कि जो भी फर्द है वो इन्वेडर्स से पहले यानी तुर्कों अफगानों के आने से पहले हिंदू ही होता था तो उन तमाम कन्वर्ट हुए हुए हिंदुओं को जो मुसलमान या क्रिश्चियन हो गए थे उनको वापस कन्वर्ट करना है हिंदुज़म में ये इनकी फ़िलासफ़ी की बेस्ड है वहाँ पर रहने वाले मुसलमान या क्रिश्चियंस पसंद करें ना करें मगर ये चीज़ इनकी रग रग में बसी हुई है इसीलिए वो बेधड़क होके इनके ऊपर जुल्म करते हैं क्योंकि हिंदुत्व के नज़रिए के तहत अगर इनको कत्ल भी कर दिया जाए तो उसकी पूछ गछ इनकी आगे यानि दूसरी दुनिया में नहीं है और वो उनके लिए गुनाह नहीं सवाब का दर्जा रखती है और इसीलिए वो तशद्द का रास्ता अपना कर उन मुसलमानों को और क्रिश्चियंस को कन्वर्ट करना चाहते हैं हिंदुज़म की तरफ और ये हो रहा है चौथा इनका वो गुरु है जिसको कहते हैं भगवा और भगवा इनका वो पीले कलर का या ऑरेंज कलर का झंडा है जो इनकी तमाम की तमाम ब्रांचेस पे लहराया जाता है और कंट्रोवर्सी वहाँ से क्रिएट होती है जब ये ढके छुपे अल्फाजों में ये कहते हैं कि तिरंगा सेकंड पे है भगवा ऊपर है क्योंकि भगवा इनका गुरु है और पढ़े लिखे भारतीयों के सामने जिस वक्त ये कंट्रोवर्सी सामने आ जाती है तो वो इनके ख़िलाफ़ हो जाते हैं क्योंकि तिरंगा भारत में बहुत अहम भारत का सिंबल है और होना भी चाहिए क्योंकि वो उनका मुल्क का झंडा है मगर आरएसएस वालों को कौन समझाए क्योंकि वो तिरंगों को बिल्कुल नहीं मानते और ना ही वो अपने ही ब्रांचेस के ऊपर उनको लहराना पसंद करते हैं हिंदुस्तान में मौजूद अगर कोई मेरी वीडियो देख रहा है तो वो खुद ही नोट कर ले क्योंकि ये बातें अंदरूनी तौर पर वो सामने नहीं लेकर आते हैं अपनी इन चारों फलॉसफीज को पूरा करने के लिए ये जो ताकत लेते हैं वो बीजेपी से लेते हैं यानी उनकी वो ऑर्गेनाइजेशन जो कि सियासत में इन्वॉल्व है भारतीय जनता पार्टी और भारतीय जनता पार्टी को आर अपनी बैकबोन कहती है यानी रीढ़ की हड्डी जिसके कई मिनिस्टर्स नेशनल और प्रोविजनल असम्बली के मेंबरान, यानी बीजेपी के मेंबरान आरएसएस ही से बचपन से जुड़े हुए हैं और आरएसएस की इन फ्लॉसफीज को सुनते हुए और उस पर अमल करते हुए बड़े हुए हैं और आज वो जाके एवान असम्बलीज़ में जाकर बैठ गए हैं ये बात भारत में भी ढकी छुपी नहीं है कि बीजेपी के तमाम पॉलिटिकल वर्कर्स दरअसल आरएसएस के ही मेंबरान हैं और वो उन्हीं फ़लॉसफीज़ पे भी खड़े होते हैं और भारत में अब ये अभी बात ढकी छुपी भी नहीं है जिसको एक पढ़ा लिखा आम हुआ हिंदू भी जानता है और इसीलिए बीजेपी का ये पॉलिटिकल वर्कर इतना शफाक है कि वो किसी के ऊपर भी जुल्म करने से हाथ उठाने से चूकता नहीं है याद रहे कि आरएसएस के बहुत से मम्बरान ना सिर्फ नेशनल असेंबली में प्रोविजनल असम्बली में बैठे हुए हैं बल्कि पुलिस डिपार्टमेंट में ब्यूरोसी के अंदर और इनकी फ़ौज के अंदर भी मौजूद हैं इसीलिए ये इनका होल्ड बहुत मजबूत है और इस होल्ड की वजह से ही हिंदुस्तान के बहुत सारे सुलझी हुई शख्सियात इनके ऊपर तनकीद करती हुई नज़र आती हैं क्योंकि यह फंडामेंटलिज्म का जो जहर है इनके हर इदारे में मौजूद है अगर इनके सिर्फ सियासी नामों में बात की जाए तो इनके प्राइम मिनिस्टर की सीट तक पहुँचने वाले वाजपेयी एडवानी और मोदी जी हैं जिनको इंटरनेशनल लेवल पे सब ही जानते हैं आरएसएस की मेंबरशिप सिर्फ़ और सिर्फ इनका हिंदू मर्द ही ले सकता है यानि मेल ही इसके मम्बरान होते हैं इनकी वेबसाइट के ऊपर साफ अल्फाज में लिखा गया है कि औरतें आर एस एस के मम्बरान नहीं बन सकती हैं नाइनटीन थर्टी सिक्स में डॉक्टर हैगोवार के आगे ये मामला उठाया गया कि खातिन भी आपके साथ जुड़ना चाहती हैं और इस मामले को उठाने वाली लक्ष्मी बाई उन्होंने ही डॉक्टर हैगोवार को राज़ी किया और औरतों के लिए प्लेटफॉर्म की ज़रूरत पर कायल किया और राष्ट्र सेवा का समिति शुरू करने का फैसला किया गया और ये एनजीओ सिर्फ और सिर्फ औरतों के लिए ही थी जो कि आज आरएसएस के नीचे एक ऑर्गेनाइजेशन के तौर पर काम करती है आर जो कि ख़ुद को एन कहती है भारत में रजिस्टर्ड ही नहीं है इसलिए वो रियासत को यानी कि इंडियन स्टेट को जवाबदेही नहीं है करती है ये इल्ज़ाम भारत में बिल्कुल आम है कि फंड के हवाले से आर का पेपर वर्क हुकूमती नजरों में है ही नहीं और ना ही आर इनकम टैक्स या टैक्स रिटर्न को फाइल करना ज़रूरी समझती है इस मामले में आर एस एस की तरफ से ऑफिशियली जो जवाब दिया जाता है वो ये है कि पैसा और फंड्स बाहर से नहीं आते हैं बल्कि आर एस एस के मम्बरां खुद अपनी जेब से वो पैसा लगाते हैं इन लोगों का ये भी कहना है कि साल में एक बार जब गुरु दक्षिणा के मौके पर ये मेम्बर गुरु को जो कुछ दान करते हैं यानी कि जो कुछ फ़ंड्स देते हैं उसी से आरएसएस की अपर बॉडीज़ के खर्चों का इस्तेमाल में लिया जाता है या उनके खर्चे चलाए जाते हैं और इन्हीं मैंबरान ने अपने तौर पर ट्रस्ट बना रखे हैं जो कि भारतीय कानून के तहत है और वो उन्हीं ट्रस्ट के लिए चंदा जमा करते हैं ये एक बहुत ही शार्प मूव है इनकी और इसके तहत हिंदुस्तान की गवर्नमेंट इनको इसीलिए नहीं पकड़ पाती है खैर नेक्स्ट वीडियो में मैं इनके बारे में मज़ीद इनकी हिस्ट्री को लेकर आगे चलूँगा उम्मीद है कि ये वीडियो आपको तो पसंद आई होगी और इस वीडियो से आपने बहुत कुछ आर के बारे में इनकी बेसिस के बारे में समझा होगा इस वीडियो के बारे में आपकी क्या राय है मुझे नीचे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा क्योंकि आने वाले वक्तों में मोदी अटैक करे ना करे मोदी के बाद वाले जो भी आर एस एस का प्राइम मिनिस्टर बनेगा या उनके ऊपर हुकूमत करेगा या पता नहीं किस किस्म की हुकूमत आइंदा आने वाले वक्तों में भारत में होगी वो अपने इन फलासफ़ीज़ के तहत यानी ख़ास तौर पे अखंड भारत की फलासफीज के तहत पाकिस्तान पर हमला करेगी ही करेगी और वो होगा गजवाए हिंद वहाँ के मुसलमानों के साथ जो कुछ हो रहा है वो सबके सामने है कैद अजम ने बिल्कुल सही फरमाया था कि वहाँ के, के मुसलमान जो वहाँ पे रुक गए हैं जो वहाँ की तारीफों के पुल बांधते हैं उनको और उनकी नस्लों को बार बार इन्हीं लोगों को बताना पड़ेगा कि वो भारत के साथ मुखलस हैं मगर ये लोग नहीं मानेंगे और ये आज हमारे सामने तीसरी और चौथी नस्ल वहाँ पे यही कर रही है और ये चीज़ कुछ भी कर लें सही नहीं होगी क्योंकि वहाँ की बेसिस के अंदर हिंदुत्वा नज़रिया मौजूद है अखंड भारत का नज़रिया मौजूद है और उससे ये पीछे नहीं हटेंगे अल्लाह ताला वहां के भी मुसलमानों की हिफाजत करे हमारी भी हिफाज़त करे वहाँ के जो अकलियती हैं चाहे वो हिंदू हो चाहे वो क्रिश्चियंस हो चाहे वो पारसी हो चाहे वो सिख हो चाहे वो हिंदुओं की निचली ज़ातें हों उनकी भी अल्लाह ताला हिफाजत करे और हमारी भी हिफाजत फरमाए आमीन आर एस एस के एक मुनहरफ मेम्बर का एक बहुत मशहूर जरीदे को इंटरव्यू था उस मेंबर ने जो कि नीचे की कास्ट से था क्या कहा था और वो किस वजह से इस आर एस एस से अलग हुआ था ये सुन लीजिएगा मुझे इजाज़त दीजिए मेरा नाम सलमान दुरानी है वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट्स में हम अपनी डिस्कशन इस पर जारी रख सकते हैं अगर आप चाहें इसको आप शेयर भी कीजिए अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू तो छह महीने होते होते हमें ये समझ में आने लगा कि ये जो हम इकट्ठा हो रहे हैं ये केवल हम खेलकूद के लिए इकट्ठा नहीं हो रहे हैं बल्कि हमारे धर्म की रक्षा के लिए हिंदू धर्म की रक्षा के लिए और खास तौर पर राष्ट्र की रक्षा के लिए था क्योंकि जब शाखा में जाते जाते एक साल हो गया हम लोग अपना गणवेश जो वर्दी होती है हाफ पेंट, पेंट जो हाफ पेंट और टोपी और लाठी और वो सब जब ले आए और हम छोटे मीटिंगों में भी तहसील स्तर पर जाने लगे तब तक ये बातें खूब होने लग गई कि हमारे देश का जो बंटवारा किया है वो मुसलमानों ने किया ये आक्रांता है ये आक्रामता है आक्रमणकारी है इनके आने से पहले देश बहुत अच्छा था सब कुछ ठीक था हमारे यहाँ नालंदा और तकसिला जैसी बड़ी यूनिवर्सिटीज़ थी और दूध दही की नदियाँ बहती थी सोने की चिड़िया था देश गले में मालाएं पहनाई गई भगवा पट्टियाँ बांधी गई तिलक लगाए गए और हम बिल्कुल आत्म बलिदानी फिदाइनी दस्ते की तरह बन गए थे हम गाना गा रहे थे उस वक्त अस्थि कलश यात्रा हमारे ज़िले में निकाली गई और वो अस्थि कलश यात्रा जब मेरे घर में आई और मेरे गाँव में उसके लिए खाना बना तो जो लोग साधु संत और बाकी लोग आर के नेता और विश्व हिंदू परिषद के नेता सेवा भारती के नेता उसके साथ आए हुए थे उन लोगों ने मेरे घर में बैठ के खाने से इनकार कर दिया उन्होंने ये कहा कि आपको ये खाना लेकर के पेक कर दीजिए हम अगले गांव में जाके खाएंगे साधु संत आए हुए हैं दूसरे लोग आए हुए हैं ये नहीं खा पाएंगे आपके यहाँ क्योंकि इनको पता चलेगा कि ये पता है कि ये दलित हैं तो आपके घर इनको थोड़ा दिक्कत होगी तो हम अगले गाँव में खिला देंगे उनको पैक करके दिया और उन्होंने आगे जा के खाना खाने के बजाय फेंक दिया और किसी ब्राह्मण के घर में जा के उन्होंने नया खाना बनवाया और फिर उसको खाया तो उस घटनाक्रम के बाद मैं आरएसएस से काफ़ी दूर हो गया